ಸ್ಥಾನಿ ಪ್ರಕಲ್ಪೇದೇತ ವನುಸ್ವಾರೋ ಯಥಾಯಣಂ ಸಮೃತ ಸ್ಥಾನ ಸಮೃತೌ ದೀರ್ಘ ಪ್ರಥೌ ಪ್ರಕಲ್ಪಯೇತ್. ವಾದಕ ಹೇ ವಾರ್ತಿಕ ವಾಸ್ತವ ನಾ, ಗಲ್ತಿ ಸೆ ಛೋಟೆ ಅಕ್ಷರ ಛಪ್ ಗಿ, ಆಧಾ ಮೋಟೆ ಅಕ್ಷರ ಮೇ ಆಧಾ ಛೋಟೆ ಅಕ್ಷರ ಮೇ ವಾರ್ತಿಕ. ಸ್ಥಾನಿ ಪ್ರಕಲ್ಪೇದೇತೌ ಅನುಸ್ವಾರೋ ಯಥಾಯಣಂ ಸಮೃತ ಸ್ಥಾನಿ ಸಂವೃತೌ ದೀರ್ಘ ಪ್ರಥೌ ಪ್ರಕಲ್ಪಯೇತ್. ವಾತಕವಾದ ಪಹಲೆ ದೃಷ್ಟಾಂತ ಘಟಾಂಗೆ ಅನುಸ್ವಾರ ಯಥಾಯಣ ಭಾಷಕಾರ ಇಸ್ಕಾ ವೈಸೆ ಅರ್ಥ ಲೇ ಲೀಜಿಯೇ. ಸ್ಥಾನಿ ಪ್ರಕಲ್ಪೆ ದೇತೌ ಕಹತೆ ಸ್ಥಾನಿ ಕೆ ಆಧಾರ ಪರ ಸ್ವರ್ಗ ಕಿ ಪ್ರಕಲ್ಪನಾ ಹೋನಿ ಚಾಹಿಯೇ. ಸ್ಥಾನಿ ಜೈಸಾ ಹೈ, ಸ್ಥಾನಿ ಸಮೃದ್ಧ ಹೈ ತೋ ಉಸೆ ಆದೇಶ ಹೋನೆ ವಾಲಾ ದೀರ್ಘ ಪ್ರಥ ಭಿ ಸಮೃದ್ಧ ಹೋನಾ ಚಾಹಿಯೇ. ಸ್ಥಾನಿ ವಿವೃದ್ಧ ಹೈ ತೋ ಆದೇಶ ಭಿ ಹೋನೆ ವಾಲಾ ದೀರ್ಘ ಪ್ರಥ ಕ್ಯಾ ಹೋನಾ ಚಾಹಿಯೇ, ವಿವೃದ್ಧ ಹೋನಾ ಚಾಹಿಯೇ. ಮನೆ ಸ್ಥಾನಿ ಕೆ ಅನುಸಾರ ಹಿ ಪ್ರಯತ್ನ ಆದೇಶ ಜೊ ದೀರ್ಘ ಪ್ರಥ ಮೇ ಸ್ವೀಕಾರ ಕರ್ನಾ ಚಾಹಿಯೇ. ಏತೌ ಮನೆ ದೀರ್ಘ ಪ್ರಥೌ ಸ್ಥಾನಿ ಅನುಸಾರೇನೇ ಪ್ರಗಲ್ಪೆ ಯಥಾ ದೃಷ್ಟಾಂತರೆ ಅನುಸ್ವಾರೋ ಯಥಾ ಯಣಂ. ಅನುಸ್ವಾರ ಆದೇಶ ಜಬ್ ಆಪ್ ಕರ್ತೇ ಹೇ ಕ್ಯಾ ಅನುಸ್ವಾರ ಕರ್ತೇ ಹೇ ಆಪ್ ಯ ವಲ ಮೇ ಅನ್ನಾ ಸಿ ಯ ಆದೇಶ ಕರ್ತೇ ನಾ ಕಿಂ ಹ್ಯ ಕಿಂ ಹ್ಯಹ ಕ್ಯೂ ಹಲಯತಿ ಕ್ಯೂ ಹಲಯತಿ ಕ್ಯೂ ಹ್ಲಾದಯತಿ ಕ್ಯೂ ಹ್ಲಾದಯತಿ. ಜಬ್ ಅನುಸ್ವಾರ ಕೆ ಸನ್ ಮೇ ಆದೇಶ ಕರ್ತೇ ಹೋ ಯ ವಲ ಕೋ ತೋ ಶುದ್ಧ ಯ ವಲ ಕೋ ಆದೇಶ ನೀ ಕರ್ತೇ ಹೇ. ವಾರ್ತಿಕ ಏನೋ ಕೋಣ ಯವಲ ಪರೆ ಯವಲಾ ವಾ ವಾರ್ತಿಕ ಯವಲ ಪರೆ ಯವಲಾ ವಾರ್ತಿಕ ಮೇ ಉನ್ನೇ ಕ ಯವಲ ಪರೆ ಯವಲಾ ಆದೇಶ ಕರು ಶುದ್ಧ ಯವಲ ಈ ಬೋಲ ಏನೋ ವಾರ್ತಿಕ ಕಾರಣೇ ರಾಪ ಅನ್ನಾಸಿ ಕ್ಯೂ ಆದೇಶ ಕರ್ರೆ ಸ್ಥಾನಿ ಕೇ ಆಧಾರ ಪರ್ರೆ ಕಿ ನೀ ಕರ್ರೆ ಕಿ ಸ್ಥಾನಿ ಅನುಸ್ವಾರ ಥಾ ಅನುಸ್ವಾರ ಕ ಸ್ಥಾನ ಕೆ ನಾಸಿಕಾ ಹೇ ಇಸೆ ನಾಸಿಕಾ ಯುಕ್ತ ಯವಲ ಕೋಯಿ ಹಮೇ ಆದೇಶ ಕರ್ನಾ ಹೇ ಇಸೆ ಅನುನಾಸಿ ಕಾರ ಕೋ ಆಪ್ನೇ ಆದೇಶ ಕರ ದಿಯಾ ಸ್ಥಾನಿ ಕೇ ಆಧಾರ ಪರ್ ಕಿಯಾ ಕಿ ಸ್ಥಾನಿ ಕಾ ಅನುಸ್ವಾರ ವೇ ಕಹತೆ ಅನುಸ್ವಾರೋ ಯಥಾ ಯಣಂ ಜೈಸ ಅನುಸ್ವಾರ ರೂಪಿ ಸ್ಥಾನಿ ಕೆ ಸ್ಥಾನ ಪರ್ ಮೇ ಆಪ್ನೆ ಅನುನಾಸಿಕ ಯಣ ಕೋ ಆದೇಶ ಕರ್ತೇ ಉಸಿ ಪ್ರಕಾರ ಸೆ ಸಮೃದ್ಧ ಸ್ಥಾನಿ ಸಮೃದ್ಧೌ ದೀರ್ಘ ಪ್ರಥೌ ಪ್ರಗಲ್ಪೇತ್. ಇಸೆ ಯದಿ ಸ್ಥಾನಿ ಸಮೃದ್ಧ ಹೇ ಫಿರ್ ತೋ ದೀರ್ಘ ಪ್ರಥ ಜೋ ಆದೇಶ ಹೋಗಾ ಉನ್ಕೋ ಭೀ ಸಮೃದ್ಧಿ ಸ್ವೀಕಾರ ಕರ್ನಾ ಹೋಗಾ. ಯಹಾಂ ತಕ್ ವಾರ್ತಿಕ ಹೋ ಗಯಾ. ಆಪ್ ದೃಷ್ಟಾಂತ ಸಮಝಾತೆ ಅನುಸ್ವಾರ ಯಥಾ ಯಣಂ ಎತದ್ ಯಥಾ ಸಂಯಂತ ಸಂವತ್ಸರ ಯಲ್ಲೋಕಂ ತಲ್ಲೋಕಂ ಇತಿ ಅನುಸ್ವಾರ ಸ್ಥಾನಿ ಯಣಂ ಅನ್ನಾಸಿಕಂ ಪ್ರಕಲ್ಪಯತಿ. ಅನುಸ್ವಾರ ಸ್ಥಾನಿ ಜಿಸ್ಗಾ ಐಸಾ ಜೊ ಯಣ ಕೋ ಹಮ್ ಕ್ಯಾ ಕರ್ತೇ ಹೇ ಅನುನಾಸಿಕ ಯಲ್ ಕೆ ಹೀ ಯಣ ಕೋ ಹಮ್ ಪ್ರಕಲ್ಪನಾ ಕರ್ತೇ ಹೇ. ವಾ ಪದಾಂತ ಸಿಗೆ ಅಧಿಕಾರ ಮೇ ಲೇಕರ್ ಕೆ ಕಹ ಕಿ ಸಮ ಉಪಸರ್ಗ ಹೈ ಸಮ ತ ಉಪಸರ್ಗ ವಾ ಪದಾಂತ ಸೇ ಲಗಾನಾ ಪಡೇಗಾ. ಯಲ್ಲೋಕಂ ತಲ್ಲೋಕಂ ಮೇ ಭಿ ಸಮೃದ್ಧ ದೀರ್ಘಾಧಿವದ್ ಅನ್ನಾಸಿಕ ಯವಲಾನಾಮಪಿ ವೇದ ಲೋಕಯೋರಸತ್ವ ಮನ್ಯಮಾನ ಆಹ ಭಾಷ್ಯ ಸ್ಥಾನೆ ಪ್ರಕಲ್ಪಿತ ಇತ್ಯಾದಿ. ಏಕ ದೇಶಿ ಕಾ ಮತ ಯೇ ಯೇ ಬಾತ್ ಜೊ ಕಹ ರಹಾ ಹೈ ಏಕ ದೇಶಿ ಕಹ ರಹಾ ಹೈ ಏಕ ದೇಶಿ ಯೇ ಬಾತ್ ಕಹ ರಹಾ ಹೈ ಮನ್ಯಮಾನ ಇಸ್ನೇ ಕಹ ನಾ ಸಿದ್ಧಾಂತ ನೇ ಮನ್ಯಮಾನ ಕೋಯಿ ಐಸೆ ಮಾನ್ಯ ವಾಲಾ ಈ ಕಹತಾ ಹೈ ಇಸೆ ಬಾರ ನಂಬರ್ ಟಿಪ್ಪಣಿ ಭಿ ಯೇ ಏಕ ದೇಶಿ ಇತ್ಯರ್ಥ ಮನ್ಯಮಾನ ಕೆ ಆಧಾರ ಪರ್ ಸಮೃದ್ಧ ದೀರ್ಘಾದಿ ಕೆ ಸಮಾನ್ ಅನುನಾಸಿ ಯವಲಾನಾಮ ಅಪಿ ವೇದ ಲೋಕಯೋ ರಸತ್ವಂ ವೇದ ಮೇ ಅವ್ರ ಲೋಕ ಮೇ ಅನುನಾಸಿ ಯವಲ ಜೈಸಾ ನಹೀ ಥಾ ಸಮೃದ್ಧಾದಿ ಭಿ ನಹೀ ಥೇ ತೋ ಸ್ಥಾನಿಕ ಅನುಸಾರ ಆದೇಶ ಜೈಸೆ ಹೋ ಗಯಾ ವೈಸೆ ಯಹಾಂ ಭಿ ಆದೇಶ ಕರ್ ಲೋ ದೀರ್ಘ ಪ್ರಥ ಮೇ ಯೇ ಪೂರ್ವ ಪಕ್ಷ ಏಕ ದೇಶಿ ಕಿಸ್ನೇ ಕಾ ತಸ್ ನಿರಾಕರಣ ಭಾಷ್ಯ ತಸ್ ನಿರಾಕರಣ ಕರ್ತಿ ಸಿದ್ಧಾಂತಿ ವಿಷಮ ಉಪನ್ಯಾಸ. ಆಪ್ಕ ಜೊ ದೃಷ್ಟಾಂತ ಅವ್ರ ದಾಟಾಂತ ಅತ್ಯಂತ ವಿಷಮತಾ ಹೈ ಕೈಸೆ ಯುಕ್ತಂ ಯತ್ ಸತಃ ತತ್ರ ಪ್ರಕಲ್ಪ್ತಿರ್ಭವತಿ. ಅರೆ ಜಹಾಂ ಪರ್ ವಸ್ತು ಹೇ ಪಹಲೆ ಸೆ ವಸ್ತು ಪ್ರಸಿದ್ಧ ಹೈ ಅನುನಾಸಿಕ ಯವಲ ಅನನುನಾಸಿಕ ಯವಲ ಯೇ ಪ್ರಸಿದ್ಧ ಸ ಮಹಾತ್ಮ ಘಟಾ ಸಕ್ತೆ ಕಹತೆ ಹೇ ಯತ್ ಯುಕ್ತಂ ಯತ್ ಸತಃ ವಿದ್ಯಮಾನ ವಸ್ತುಂ ಕಾ ವಿದ್ಯಮಾನ ಹೋತೆ ಹುವೆ ವಸ್ತು ಕಾ ಜೋ ಹೈ ಆದೇಶ ಸ್ಪರ್ಶ ಕರ ಯುಕ್ತ ಹೈ ತತ್ರ ಪ್ರಕಲ್ಪ್ತಿರ್ಭವತಿ ವಾ ಪ್ರಸಿದ್ಧಿ ಹೋ ಸಕ್ತಿ ಹೈ ಕಿ ಜೈಸೆ ಸಂತಿ ಅಣ ಸಾನುನಾಸಿಕ ಅನುನುಸಿಕಾಶ್ಚೈತಿ ಏನ್ಗೆ ಬಾರ ಸಾನುನಾಸಿಕ್ ನಿರನುನಾಸಿಕ್ ದೋನು ಪ್ರಸಿದ್ಧ ಏನ್ ದೀರ್ಘ ಪ್ರಥ ಪುನರ್ ನೈವ ಲೋಕೆ ನಚ ವೇದೇ ಸಮೃದ್ಧಿಸ್ತಾ ಏನ್ ದೀರ್ಘ ಪ್ರಥತೋ ನ ಲೋಕವೇ ನ ವೇದೆ ಕಹಿವೇ ಸಮೃದ್ಧ ನೀ ಸದಾ ವಿವೃತಿ ಹೋತೆ ಹೋ ಕೌತರಿ ಫಿರ್ ಕೈಸೆ ಹೋತೆ ವೇದೋನೋ ಕಜ ವಿವೃತೌ ಯೌಸ್ತಾ ತೌ ಭವಿಷ್ಯತ ಜೋ ಜಯಸ ಹೈ ವೈಸೆ ತೋ ಆದೇಶ ಹೋಗ ವಿವೃತ ವಿವೃತ ಆದೇಶ ಹೋಗ
సతస్తత్రేతి ప్రదీప్. అశక్యత్వాత్ దీర్ఘప్లుతయో సమృతయోరుచ్చారణసిత్యర్థః. కింగి దీర్ఘప్లుతగా సమృత ఉచ్చారణ సంభవిని. ఇసే ఉస్కాం సదా వివృతి మాంతి సమృత మాంతి. కేవలం అకారమే సారా లపడా రసు నై వివృత సమృతికి లడాయి భాగ్యమే ధ్వయి తద్ సమృతౌ దీర్ఘప్లుతౌ అపి కుతో న సంతౌ ఇత్యతః అశక్యత్వ ఇత్యాది. ఉద్యోగకారం ఇతర సంకేత కర్త. అవ ఆక్షేప భాష్యం ఏమపి కుత ఏతత్ ఫిర్తో అంతర్థమితే వినా ఆదేశ హువా ఫిర్తో స్థానంతర్థం బేగార్ హో గయా. కే జో హ్రస్వకార థా ప్రక్రియా దశా మే వివృత థా ఉస్కో ఆప్ దీర్ఘ ఆదేశ కర్ రే ప్లుత్ ఆదేశ కర్ రే. యా దీర్ఘ స్థాన మే ఆప్ హ్రస్వ ఆదేశ కర్ రేంగే దీర్ఘ స్థాన మే దీర్ఘ ఆదేశ కర్ రేంగే సబ్ బిగడేగా మామలా. వై కథా హై ఏమపి కుతయత్ తుల్యస్థానో ప్రయత్నభిన్నో తుల్యస్థానో ప్రయత్నభిన్నో భవిష్యత్ కుతయత్ నపునర్ అతుల్య ప్రయత్నం స్థాన భిన్నో అతుల్య ప్రయత్నం వాళ్ళ హోతే హే స్థాన భిన్నో తో వహాన్ ఆదేశ నహీ హోగా. క్యూ యే కైసా సిద్ధ కరోగే ఆప్ స్థాన తుల్య హో ప్రయత్న భిన్న హోనే పర్ భీ ఆదేశ హోతా హై. స్థాన తుల్య హో ప్రయత్న భిన్న హోనే పర్ భీ ఆదేశ హో జాయేగా. ఆర్ ప్రయత్న తుల్య హై జో స్థాన భిన్న హో జాయే తో ఆదేశ నహీ హోగా. ఏ ఆప్ కైసే సిద్ధ కరేంగే. ఈకార ఊకారో వా ఇతి ఈకారో ఊకారో వా ఇతి యత ఈకార ఊకార అరి హూ జో కార హై రీ కే లియే భీ లే లేనా హై. तो ये प्रदीपकार कहेंगे री को भी लेकर के कह देंगे. एवमपि इति असत्य विवृतत्व प्रतिज्ञाने समृतस्य आकारस्य समृतौ एव ईकारोकारो प्राप्तः. कि असत्य विवृतत्व प्रतिज्ञाने विवृतत्व प्रतिज्ञा दिन नहीं है समृतस्य आकार समृतकार के स्थान में समृतौ एव ईकारोकारो समृत ही ईकारोकार होने लग जाए प्राप्तः. के वार्ते व्यापर का है वचन है कैश्चित कर है युवृता संवृता अन्यत्रार भव सामना इति कैश्चित ईकार रोकार यो संवृतत्वस्य अभिगमा. ई ऊ और रिता ह्रस्व ई ह्रस्व ऊ और ह्रस्व री इन तीनों को संवृत माना. कहा अन्यत्र आर्भव सामना आर्भव स्तोत्रेक है आर्भव पवमान स्तोत्र. प्रातः पवमान होता है माध्यम पवन होता है आर्भव पवमान होता है. तीन पवमान स्तोत्र होते हैं. प्रातः सवन काल में जो गाया जाए इसको प्रातः पवमान स्तोत्र कहते हैं. मध्यान्हकालीन सवन काल में गाया जाए इसको माध्यम दिन पवमान स्तोत्र कहते हैं. और सायंकाल में जो गाया जाए तो उसका आर्भव पवमान स्तोत्र कहते हैं. तो आर्भव पवमान को छोड़ करके अन्यत्र अन्यत्र आर्भव सामना आर्भव सम्मान को छोड़ करके अन्यत्र जो ह्रस्वी ह्रस्व और ह्रस्व री होगा वो संवृत होगा ऐसा कह दिया है. तो आप कैसे कहेंगे आप प्रसिद्ध है लोक वेद प्रसिद्ध इसलिए पूर्व पक्ष संज्ञा कर रहा है अनिर्दिष्ट है निर्दिष्ट है तो प्रयत्न भिन्न होगा कि नहीं होगा फिर. और कई पाठ वेद है ये वृत अगर यवतः है व में अ है री नहीं है व में अ मैंने ह्रस्वीकार ह्रस्वकार और ह्रस्व अकार समृत होता है. य व री है ना मात्रा री नहीं है जगह पर व में अ है य व अ माने ई उ अ के पाठ में नीचे दिया है उद्योतकार देखिए क्वचित तू यवता इति पाठा ईकार उकार अकारा इत्यर्थ. ह्रस्व ई ह्रस्व भी ले सकते हैं दीर्घ ई दीर्घ और ह्रस्वरी ये ह्रस्वरी तस्पट दिख रहा है ना. और यह व में हमेशा शंका होता है व्याख्यान से ज्ञान होता है. ये ह्रस्वी को ज्ञान करोगे तो भी यह रहेगा दीर्घ को ज्ञान करोगे तो भी यही रहेगा. यह देखे ह्रस्व लेना या दीर्घ लेना ये शंका होती है. तो हमेशा नियम है व्याख्यान तो विशेष प्रतिपत्ति. इसे यहाँ पर क्या है ह्रस्व नहीं रहे देखो उद्योगकार से बता रहे दीर्घ ही दीर्घ और ह्रस्वरी और पचित्र पक्ष भी दीर्घ ही दीर्घ ह्रस्वकार को ही लेना. ऐसे पैश्चित ईकारो कार्य संवर्तत्व से भगवान स्वीकार किया गया इसलिए प्रत्यभेद हो गया.
स्थान तुल्य भले है, इन प्रयत्न भिन्न हो गया, उस स्थिति में आदेश कैसे होगा बताओ। और आगे तुल्य स्थान है, प्रयत्न भिन्नों पर भी आदेश होता है, तो हम विपरीत क्यों ना करें फिर। कई तुल्य प्रयत्न हो किंतु स्थान भिन्न हो जाए तो भी आदेश होने लग जाए, तो समस्या क्या होगी इचुएशन नाम में। इनमें क्या है, स्थान समान है, प्रयत्न भिन्न है। और प्रयत्न भिन्न स्थान समान दृष्टांत कहाँ है, प्रयत्न समान है स्थान भिन्न है, स्पर्शों में कादे मावसाना, पूरे पंच वर्गों का प्रयत्न समान है, लेकिन कवर का, चवर का, टवर का, तवर का, पर का स्थान भिन्न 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 है, प्रयत्न समान है। यदि आप कहते हो प्रयत्न भिन्न होने पर भी स्थान समान हो तो आदेश हो सकता है, फिर हम कहेंगे प्रयत्न समान हो स्थान भिन्न होने पर भी आदेश क्यों नहीं होगा बताओ। वैपरीत्य में यह आक्षेप किया पूर्व पक्ष ने कि आंतरतमता के बिना भी आदेश स्वीकार करने का ना, आंतरतमता के बिना आपने आदेश स्वीकार कर लिया, प्रयत्न भिन्न हो गया, स्थानीय है विवृत, जो आदेश हो रहा है वह है समृत, प्रयत्न भिन्न हो गया, फिर दोनों में स्थान समान होने से आप आदेश कर रहे हो, इसलिए हमें संशय हो जाता है, आक्षेप किया उसने। तब जवाब देंगे नहीं भाई, वक्षति, वक्षति कहा स्थानांतरतम इत्यत्र स्थाने इति वर्तमाने पुनस्थान ग्रहण से प्रयोजना। स्थानांतरतम सूत्र में एक स्थान और का आप अनुवृत्ति करके लाते हैं, षष्ठी स्थान योगा सूत्र से, एक एक 48 है षष्ठी स्थान योगा, वहां से स्थानांतरण में अनुवृत्ति होगी, इति वर्तमान पुनस्थान ग्रहण से, उसका प्रयोजन क्या है, एक विशेष नियम बनाया, यत्र अनेकम आंतरियम तथा स्थान देव आंतरिम बलियो भवती, जहाँ अनेक विध आंतरिता की प्राप्ति होती है वह स्थान का आंतरिय अत्यंत बलवान होता है, इसे प्रयत्नता आंतरिय हो जाए वह हो गया कमजोर, स्थान का आंतरिक बलवान है, इसे स्थान समान हो प्रयत्न भिन्न हो तो भी आदेश हो सकता है, स्थान तो ही मुख्य बलवत्ता के लिए, आंतरतमता के लिए बल बल देखा जाए तो स्थान तो समान होना जरूरी है, प्रयत्न तो समान हो या ना कोई फर्क नहीं पड़ता, इसे प्रयत्न समान हो और स्थान भिन्न हो तो नहीं काम चलेगा, क्योंकि स्थान तो आंतरिक को प्रबल माना गया। तत्र अनुवृत्ति निर्देश है सवर्ण ग्रहणम अनंतवात, वर्ण समय समाप्त हो गया, व्यक्ति पक्षाधिकल समाप्त हो गया, व्यक्ति पक्ष जो चल रहा जाति के रूप में, व्यक्ति पक्ष जो उठाया था व्यक्ति पक्ष अधिकरण समाप्त हो गया, आकार को हम व्यक्ति मानेंगे और व्यक्ति भेद सारा का व्यवस्था बन जाता है। अत्व जाति में समस्या थी कि सवर्ण सवर्ण संज्ञा आदि के लिए अन्य आकारों को ग्रहण कैसे करेंगे, वो अत्व जाति से ग्रहण हो रहा था, इसे इन सूत्रों की जरूरत ही नहीं थी, थोड़ा सा सवर्णम से लेकर के नाथ झलो तक सूत्र बनने की क्या जरूरत है, तब कहा कि नहीं नहीं जाति पक्ष में ये सब सूत्र नहीं बनाया गया, इसे व्यक्ति पक्ष के लिए ही है, और व्यक्ति पक्ष में अनेक एक ही आकार यहाँ है वही आकार वहां नहीं कहेंगे, वह आकार व्यक्ति पक्ष में भिन्न हो जाता है, तो दो भिन्न आकार होने से दोनों का स्थान दोनों का प्रयत्न सब देखा जाएगा। अतएव आंतरतमता से सभी आदेशों की प्रवृत्ति, दीर्घ हो चाहे प्लुत्व हो चाहे ह्रस्व आदेश हो, सबका आंतरतमता से प्रवृत्त होगा, इसे एच में हमने क्या किया यू आदेश किया ना, पूर्ण स्थान का है वो तो कंठ तालु है, ये केवल तालु है, ये और ई में आदेश हो जाता है, वो और को वो आदेश हो जाता है, ये ही ग्रस्वादेश सूत्र है ना, क्यों शांत है यत्किंच स्थान अंतरतम मानना पड़ा वहां, कि स्थान अंतरतम अत्यंत प्रबल होने के नाते यत्किंच स्थान अंतरतम से भी काम चलाया, तद्वत समझ लिए यहाँ पर व्यक्तिवाद को, ये भी किसी अन्य शिक्षा ग्रंथ का समझना, ये कैश्चित बोला ना कैश्चित शिक्षा का आ रही पाणी शिक्षा आदि में नहीं है, ये जो बोला ये व्रत समृता अन्यत्र आर्भव सामन, ये कोई वैदिकी शिक्षा ग्रंथ होगा जिसको प्रातिशाक्य कहते हैं ना, वैदिकी शिक्षा ग्रंथों का नाम प्रातिशाक्य होता है, किसी प्रातिशाक्य का सूत्र है ये। तत्रानुवृत्ति निर्देशे सवर्णाग्रहणम अनंतवात, अरे वर्ण समामना में जाति पक्षाधिकरण, वर्ण समामना में व्यक्ति पक्षाधिकरण खत्म हुआ, अवर्ण समामना में जाति पक्ष में सिद्धि करना बात हो उसके लिए अधिकरण आरंभ हो रहा है, उसे पूर्व पक्षी आक्षेप करने वाले वार्तिक है, पूर्व पक्ष वार्तिक है सबसे पहले, फिर एक देशी समाधान देगा, मुख्य समाधान अंत में आएगा,
એટલે પૂર્વ પક્ષ એક દેશી મેં શાસ્ત્રાર્થ થોડા ચલેગા. તત્ર અનુવૃત્તિ નિર્દેશે સવર્ણ અગ્રહણમ, મને અનુવૃત્તિ પહેલે કહી ચુક્યા, વૃત્તિ મને કિસો કહાતા શાસ્ત્ર પ્રવૃત્તિ, વૃત્તિ કાર્યવાક્યા શાસ્ત્ર પ્રવૃત્તિ, એ અનુવૃત્તિ કે તાત્પર્ય શાસ્ત્રો કી ઉત્તરોત્તર પ્રવૃત્તિ. ઉસમે યદિ સર્વત્ર જાતિ કા નિર્દેશ હો જાય તો સવર્ણ અગ્રહણમ, સવર્ણાનામ ગ્રહણમ ન પ્રાપ્ત, સ્વર્ણોગ્રહણ નહીં હો પાયેગા. જૈસે અસ્ય છો યસ્ય તિ છ, ઇન સૂત્ર અસ્ય છો 7 4 32 હૈ ઓર યસ્ય તિ છ 6 4 148 હૈ. યહાં પર ક્યા હૈ, અસ્ય છો મેં જો અ હૈ યે વર્ણ સમામ નહીં કા કાર્ય માલમ નહીં હૈ ના હમકો, કે વર્ણ સમામ નહીં કા યહ આકાર હૈ યે પહેચાનેંગે કૈસે આપ. તબ જબ પૂર્વ મેં કહા થા ક હોને પર અક હો ગયા, અચ્છ હો ગયા, અલ હો ગયા, એસે યદિ ઇસંજ્ઞા વર્ણ સાથ મેં રહેગા તમ માલુમ હોગી પ્રત્યાર હૈ, પ્રત્યાર હોને સે વો વર્ણ ક્યા હો ગયા, વર્ણ સમામને કા માલુમ હો જાયેગા, ઓર વર્ણ સમામને આકાર જાતિ પરક હો જાયેગા, તો વો અવર્ણ ભલે અન્ય કો ગ્રહણ કરા દેગા. જ્યાં પર એસે અકારો કા પ્રયોગ હો રહા હૈ જિસમે કોઈ સંજક વર્ણ સાથ મેં પ્રયુક્ત નહીં હૈ, વહાં વહ અકાર આદિ વો વર્ણ સમામને કા હૈ યે જ્ઞાપન નહીં હોગા, તો ભી અપને સવર્ણો કો ગ્રહણ નહીં કરાયેંગે જાતિ પક્ષ મેં. જબ જાતિ પક્ષ વર્ણ દીર્ઘો કો ગ્રહણ નહીં કરા ગયા, અસ્ય કા કાર યસ્ય તિ કા કાર, તો ફિર દીર્ઘો કે સ્થાન મેં સૂત્ર લગેંગે હી નહીં. યે શ્રુત હૈ સાક્ષાત દિખાઈ દે રહા હૈ હ્રસ્વકાર, હ્રસ્વકાર કે સ્થાન મેં અસ્ય છો કરેગા, યસ્ય ચ મેં હ્રસ્વકાર હૈ વહાં હ્રસ્વકાર કે સ્થાન મેં હી કાર્ય હોગા, લોપ કાર્ય દીર્ઘ લોપ હી નહીં હોગા. ફિર સમજ આ ગયા ના, મને વર્ણ સમામનાય કા યે આકાર હૈ યે જાન પહેચાનને કે એક હી તરીકા સાથ મેં પ્રત્યાર સૂચક વહાં ઇત્સંજક વર્ણ હોના ચાહિયે, ઉસકે અભાવ મગર પ્રત્યાર અવયવત્વ જ્ઞાપકત્વે ઇત્સંજક વર્ણાભાવાત. હમારે ટિપ્પણ હૈ, હમને અન્યત્ર સે લિખ લિયા કે પ્રત્યાર અવયવત્વ હૈ, યે આકાર ક્યા હૈ પ્રત્યાર કા અવયવ હૈ, ઇસ ભાગ કા જ્ઞાપકત્વ કોણ હોગા ઇત્સંજક વર્ણ, ઉસકે સાઉચ્ચારણ ન હોને સે यह आकार को हम वर्ण समामने का आकार नहीं मान सकते. अरे वर्ण समामने में जो आकार वो जाति पक्ष में वह आकार सकल को भले बोध कराएगा, यानी यह वर्ण समामने का आकार ना होने के कारण से सकल को बोध नहीं करा सकता. कि श्रुत मात्र को होगा तो दीर्घ के स्थान में कार्य ही नहीं हो गया, आपत्ति है. किं कारणम, क्या कारण है, क्योंकि अनंतवात, अनंतवात मैंने અણુદિત સ્વર્ણ ચાપ પ્રત્યય અણ કે દ્વારા ગ્રાહી નહીં, બોધિ નહીં હૈ યે. અણુદિત સ્વર્ણ ચાપ પ્રત્યય કિનકો ગ્રહણ કરાતા હૈ, વર્ણ સમાન કારણ વર્ણ કો હી ગ્રહણ કરાયેગા, ઓર યહાં જો અસ્ય મેં આકાર હૈ વર્ણ સમાન કા વર્ણ હૈ માલુમ નહીં, બલ્કિ નિશ્ચય હૈ કે વર્ણ સમાન કા વર્ણ નહીં હૈ યે, યે વર્ણ સમાન નાયક કા આકાર નહીં હૈ, યે આપ નિશ્ચિત હોકર બોલ સકતે હૈ, નિશ્ચય બોલ સકતે આપ. અનંત નહીં એક તે અણો ये अनुवृत्त के तर्री ये अक्षर समन्वय उपदिशंत है. ये जो शास्त्र प्रवृत्ति में आगे सूत्रों में प्रयुक्त व आकार आदि हैं वे अणनीय नहीं है, अणो ये अण के अंतर्गत नहीं आ सकते. ये अनुवृत्त मैंने जो शास्त्र प्रवृत्ति में प्रयुक्त हुए असुचो इत्यादियों में तपु चक्के तर्री कौन है फिर वो, कहते जो ये अक्षर समन्वय उपदिशंत है, जो अक्षर समामना में उपदेश किए गए हैं उन्हीं को मान से लेंगे, वे ही अपने स्वर्णों के ग्राहक होगा. और जिसलिए यह अस्य चौक का आकार जो है अण के अंतर्वर्ती नहीं है, अतः यह अपने स्वर्ण को ग्रहण नहीं कराएगा, अतः दीर्घकाल के स्थान इत्यादि कार्य नहीं होगा. ये अक्षर समामना उपदिशंत प्रदीपा तथा अनुवृत्ति निर्देश, वहां अनुवृत्ति निर्देश का मतलब क्या, अकह स्वर्ण दीर्घ इत्यादि अयम एव आकार अनुकृत इति ककार आदि न चिन्हेन ज्ञायते. स्पष्ट हो गया नहीं, ककार जो अक है अकह से वर्णो दीर्घ, ककार का जो क है वो ज्ञापन करते हैं, वह अ जो है वो वर्ण समन्वय का आकार है. अकर इत्यादि अयम एव आकार अनुकृत, वही आकार क्या है वर्ण समन्वय का अनुकरण है. इति ककार आदि न चिन्हेन, वो कैसे निश्चय हुआ, ककार चिन्ह के ज्ञायते,
ततश्च अंत्वात् तस्य ग्राहकत्वमस्तु, इसलिए उसमें अंत आ गया। अक के आकार क्या है? अण हो गया। अक का प्रत्यार्थ ई है, अक के प्रत्यार्थ जो ऊ है, अक प्रत्यार्थ जो री है, उनमें अंत माना जाएगा। अकाशवने दीर्घ सूत्रस्थ अक का अवयभूत आयुरी में अंत माना जा सकता है, लेकिन अशिचो के आकार में अंत नहीं माना जा सकता। तथा अंतवा तस्य ग्राहकत्वमस्तु, इन अशिचो इत्यादो तो आकार से अनंतवाद ग्राहकत्व न प्राप्त, इत्यादि जो आकार है वो अनंत होने के नाते ग्राहकत्व न प्राप्त होती, उसमें उसमें ग्राहकत्व नहीं रहेगा। वृत्ति का अर्थ क्या है यहाँ पर? अनुवृत्ति में शास्त्र से लक्ष्य प्रवृत्ति इति वृत्ति ही तद अनुगतो निर्देश इति अनुवृत्ति निर्देश के समास है। वृत्ति मने शास्त्र का लक्ष्य में प्रवृत्ति होना, तद अनुगत निर्देश का मतलब क्या? अनुवृत्ति निर्देश, ये इसका अर्थ ले रहे। उन्हें साक्षात संस्कार बोध जनकत्व प्रत्यार को द्वार बनाए हुए हिना अशिचो कर क्या रहा है? अशिचो सूत्र या इत्यादि जो सूत्र हैं वे प्रत्यारों को द्वार नहीं बनाया, अपने कार्य प्रवाह करने के लिए उन्हें जो संस्कार उन्हें करना है, चीव प्रत्यय के पड़ते हुए अकार को इकार रूपी संस्कार करना है, इस संस्कार करने में वे साक्षात कर रहे हैं। प्रत्याहार को इस्तेमाल किए बिना साक्षात वो संस्कार बोधजनक है, ऐसे वर्णों में अंत नहीं माना जा सकता। जिस सूत्र में प्रत्याहार को ग्रहण किया और तद द्वारा कोई कार्य कह रहे हैं वहां अंतवादी रहेगा, और जिस सूत्र में कोई प्रत्याहार ग्रहण नहीं किया मैंने प्रत्याहार को द्वार न बनाते हुए साक्षात सीधे स्वयं संस्कार का बोधजनक जो होगा उन सूत्रों में अर्थ आदि प्रत्यार जो समण ग्राहकत्व नहीं माना जा सकता है, ये इनका कारण है। तब हे विदेशी, व्यक्ति एकत्व समाधान भाष्यवार्थ कर रहा है, व्यक्ति तो वही है, एकत्वाधकार से सिद्धांत, एकत्वाधकार से जाति पक्ष में वह एकत्व एक ही रहेगा ना आकार, चाहे आप अक में जो आकार है वो अभी अत्व धर्मावच्छिन्न है, और अशिचो में जो आकार है वह भी अत्व धर्मावच्छिन्न है, जाति दृष्टिया वही आकार है, दूसरा अलग नहीं है, एक ही आकार है अलग नहीं है। एक वयम आकार हो यश्च अक्षर समनाये यश्च अनुवृत्तो यश्च धात्वादिस्ता, ये भिन्न भिन्न नहीं है। जाति पक्ष में क्या हो जाता है? एक ही आकार है, चाहे वर्ण समनाये में रहने वाला हो, चाहे शास्त्र प्रवृत्ति काल सूत्रों में रहने वाला हो, चाहे धातुपाद गण आदि पाठों में रहने वाला का। नीचे दिया है कुछ ग्रंथों में या एक और वार्तिक बीच में इससे पहले, वो नीचे देखिए 13 नंबर टिप्पणी, इसीलिए दूषयितुम एकदेशी मत्तेन उत्तरम महा एकत्व इत्यादि सिद्धम इति अनेन व्यतिरेकत्व पक्ष नहीं अनेन व्यक्तिरेकत्व पक्ष समर्थ्य मीमांस के स्वीकृत अयम पक्ष तथा ही अकार व्यक्ति नित्य सएव अयम अकार इति प्रत्यविज्ञान, ये मीमांसा दर्शन का है। न च सएव अयम इति प्रत्यविज्ञान जातिम एव अवगाहता इति वक्तुम शक्य, यानी जो कोई कहे ये प्रत्यविज्ञान से जाति का बोध होगा ऐसा नहीं कह सकते। बाधक बलादेव ज्वलादि प्रत्यविज्ञान से तद जातीय विषयकत्व उक्ते है, जहाँ बाधक है वहां पर आप जाति पक्ष ला सकते हैं, जहां स्वयं देवदत्त इत्यादि स्वयं आकार इत्यादि बाधक जहां नहीं है वहां एक व्यक्ति पक्ष मान नहीं उचित है। प्रकृति च तद अभाव जात्याश्रयम अयुक्तम, व्यक्ति आश्रम करना ही ठीक, व्यक्ति एकत्वाद आश्रय करना। न च गकार उत्पन्नो विनष्ट इत्यादि उत्पत्ति विनाश प्रत्यय एव जातिम अवगाहत इति न वक्तुम, लेकिन गकार उत्पन्न हो गया गकार नष्ट हो गया नित्य कैसे हो सकता है वो व्यक्ति, घकार का व्यक्ति अकार का व्यक्ति नित्य कैसे होगा? कि व्यंजक ध्वनि गतस्य उत्पत्त्यादेर वर्णे आरोपेण उत्पन्न ककार इत्यादि प्रतितेर निरापादिति, तब उन्होंने कहा फिर भी व्यक्ति नित्य इसलिए होगा वो ध्वनि की उत्पत्ति विनाश को लेकर के व्यक्ति में उत्पत्ति विनाश का अध्यारोप मात्र हो गया। अच्छा व्यक्ति जो आकार है व्यक्ति जो गौ है वो तो नित्य ही रहेगा, उसमें जो उत्पत्ति विनाश व्यवहार हो रहा है वो ध्वनि की उत्पत्ति विनाश का अध्यारोप मात्र, इसलिए अकारादि व्यक्ति नित्य। तदुक्तम श्लोक वार्तिके, देखिए ये श्लोक वार्तिक इससे पहले था, एकत्वाधकार से सिद्धम से पहले एक वार्तिक है,
ತೇನ ಯತ್ ಪ್ರಾರ್ಥತೆ ಜಾತೆ ತದ್ವರ್ಣಾದೇವ ಲಕ್ಷತೆ ವ್ಯಕ್ತಿ ಲಭ್ಯಂ ತನಾದೇಭ್ಯೋ ಇತಿ ಗತ್ವಾದಿ ಧೀರ್ವೃತ ಇತಿ. ಅಂದರೆ ಜಾತಿ ಮಾನ್ನ ವ್ಯರ್ಥ. ಇವು ಏಕ ದೇಶ ಮತ ಲಿಖಾ ಥಾ ತೇನ ಯತ್ ಪ್ರಾರ್ಥ್ಯತೆ ಜಾತೆ. ಇಸೆ ಜಾತಿ ಪಕ್ಷ ಕೋ ಲೇಕರ್ ಜೋ ಆಪ್ ಸಿದ್ಧ ಕರ್ನ ಚಾಹತೆ ತದ್ ವರ್ಣಾದೇವ ಲಕ್ಷತೆ. ಓ ವರ್ಣ ಮನೆ ವರ್ಣ ಮನೆ ವ್ಯಕ್ತಿ ವಾಸಿ ಸಿದ್ಧ ಹೋ ಸಕ್ತಿ ಹೇ ವ್ಯಕ್ತಿ ಲಭ್ಯಂ ತು ನಾದೇಭ್ಯ. ಆರ್ ವ್ಯಕ್ತಿ ಮೇ ಜೋ ಉತ್ಪತ್ತಿ ವಿನಾಶ ಆದಿ ಹೇ ಓ ಧ್ವನಿ ಕೋ ಲೇಕರ್ ಕೆ ಹೇ. ಅದೇ ವ್ಯಕ್ತಿ ನಿತ್ಯತಾ ಮೇ ಕೋಯಿ ಆಪತ್ತಿ ನೀ ಆ ರೀ ಹೇ ತೋ ವ್ಯಕ್ತಿ ನಿತ್ಯ ಪಕ್ಷ ಹಮ ಸ್ವೀಕಾರ ಜಬ್ ಕರ್ ಲೇತೆ ತೋ ಏಕ್ ಜಾತಿ ಅಧಿಕ ಕಲ್ಪನಾ ಕರ್ನ ಕ್ಯಾ ಜರೂರತ್. ಇಸೆ ಕಥಾ ಹೇ ಗತ್ವಾದಿ ಧೀರ್ ವೃಥ ಗತ್ವಾದಿ ಜಾತಿ ವಿಮಾನ ವ್ಯರ್ಥ ಈ ಹೇ ಇತಿ. ಮುದ್ರಿತ ಪುಸ್ತಕೇಶು ವಾರ್ತಿಕತ್ವೇನ ಅಸ್ಯ ಉಲ್ಲೇಖ. ಅನೇಕ ಮುದ್ರಿತ ಪುಸ್ತಕೋ ಮಿಸ್ಗೋ ವಾರ್ತಿಕ ರೂಪ ಮೂಲಮೇ ಹಿ ಉಲ್ಲೇಖಿತ. ಕುಂಡಲ್ನ ಭಾಷ್ಯ ಭಾವಾತ್ ನೇದಂ ವಾರ್ತಿಕ ಮಿತಿ ಜ್ಞಾನ ಏನ್ ಕುಚಲೋನೆ ಕ್ಯಾ ಕುಂಡಲ್ನ ಕರ್ದೆ ಮನೆ ಬ್ರ್ಯಾಕೆಟ್ ಮೇ ಡಾಲ್ ದಿಯಾ. ಇಸೆ ಲಗ್ತಾ ಹೈ ಕಿ ಮೂಲ ಕಾ ನಹಿ ಹೈ ವಾರ್ತಿಕ. ಆರ್ ದೂಸರಿ ಬಾತ್ ಇಸ್ ಪರ್ ಜೋ ಭಾಷ್ಯ ಹೈ ನಾ ಪ್ರದೀಪ ನಾ ಉದ್ಯೋತ ಹೈ. ಇದೇ ವಾರ್ತಿಕ ಹೋತಾ ಮಾನ ಲೋ ಭಾಷ್ಯ ನಾ ಭಿ ಹೋತಾ ತೋ ಭಿ ಉದ್ಯೋತ ಕೋಯಿ ನಾ ಕುಛ ಬೋಲ್ತೆ ಉಸ್ ಪೇ ಭಾಷ್ಯ ಆದಿ ಟೀಕಾ ನಾ ಹೋನೆ ಕಾರಣ ಸೇ ಭಿ ಇಸ್ಕೋ ವಾರ್ತಿಕ ಮಾನ್ನಾ ಸಂಶಯ ಹೋ ಗಯಾ. ಇಸೆ ಅಲಗ್ ರಖ ದಿಯಾ ಹೈ ಇತಿ ಜ್ಞಾಯತೆ. ಅವ್ ಲೌ ಟೀ ಮೂಲ ಮೇ ಪ್ರದೀಪ ಏಕೈವ ಅಕಾರ ವ್ಯಕ್ತಿ ಏಕೆ ಅಕಾರ ವ್ಯಕ್ತಿ ಮಾನ ವ್ಯಕ್ತಿ ವಾದ ನಿತ್ಯ ಅಕಾರೆ ಉದಾತ್ತಾದಿ ಪ್ರತಿಭಾಸಸ್ತೋ ವ್ಯಂಚಕ ಧ್ವನಿಕೃತ. ಉದಾತ್ತಾದಿ ಧರ್ಮ ಭೇದ ಕೊಲೆಗೆ ವ್ಯಕ್ತಿ ಭೇದನೇ ಮಾನಂಗೆ. ಉದಾತ್ತಾದಿ ಧರ್ಮ ಭೇದ ಧ್ವನಿಗತ ಭೇದ ವ್ಯಕ್ತಿಗತ ಭೇದ ನೀ. ಖಡ್ಗ ತೈಲಾದರ್ಶಾದಿ ಭೇದ ಪ್ರತಿಬಿಂಬ ಪ್ರತಿಭಾಸ ಭೇದವತ್. ಇಸೆ ಮುಕ್ತ ವೈರೇಗನ ಖಡ್ಗ ಮೇ ಆಪ್ ಖಡ್ಗ ಜೊ ಚಮಕ ರಾ ಹೈ ಉಸ್ಮೇ ಚೆಹರಾ ದೇಖೋಗೆ ತೇಲ್ ಮೇ ಚೆಹರಾ ದೇಖೋಗೆ ಪ್ರತಿಬಿಂಬ ಭಿನ್ ಭಲೆ ಹೋ ಜಾಯೇಗ ಉಪಾಧಿ ಕೆ ವಜಹ ಸೇ ಇನ್ ಬಿಂಬ ತ ಮುಕ್ತ ವೈಸೆ ಕ ವೈಸೆ ರಹತಾ ಹೈ. ಠೀಕ್ ಉಸೀ ಪ್ರಕಾರ ಸೇ ಪ್ರತಿಬಿಂಬ ಪ್ರತಿಭಾಸ ಭೇದವತ್ ಅಕಾರಸ್ಯ ನಿದರ್ಶನ ನಿದರ್ಶನಾರ್ಥತ್ವಾದ್ ಇಕಾರಾದೀನಾಂ ಅಪಿ ಐಕ್ಯಂ ಬೋಧನೀಯಂ. ಅವ್ರು ಯಾ ಜೋ ಅಕಾರ ಪರ ವಿಚಾರ ಚಲ ರಾ ಹೈ ವ ಅಕಾರ ಕ ಜೊ ದೃಷ್ಟಾಂತ ದಿಯಾ ಗಯಾ ವ ಇಕಾರಾದಿಯೋ ಕೋ ಭಿ ಗ್ರಹಣ ಕರ್ನೆ ಕೆ ಲಿಯೇ ಹೈ. ಇಸ್ ಅಕಾರ ಮೇ ಜೈಸೆ ವ್ಯಕ್ತಿವಾದ ಹೈ ವ್ಯಕ್ತಿ ನಿತ್ಯವಾದ ಹೈ ಉಸೀ ಪರ ಇಕಾರ ಉಕಾರಾದಿಯೋ ಮೇ ಭಿ ವ್ಯಕ್ತಿ ನಿತ್ಯತ್ವವಾದ ಮಾನ್ನಾ ಚಾಹಿಯೇ. ಅನುಬಂಧ ಸಂಕರಸ್ತೋ ತ ಪೂರ್ವ ಪಕ್ಷ ಆಶಂಕಾ ಕರ್ತಾ ಭಯ ನೈ ನೈ ಹೇ ವ್ಯಕ್ತಿ ನಿತ್ಯವಾದ ಕೋ ಲೇಕ ಲೇಕೆ ಚಲೋಗೆ ಫಿರ್ ತೋ ಅನುಬಂಧ ಕ ಸಾಂಕರ್ಯ ದೋಷ ಆ ಗಯಾ. ನೀ ಆಪ್ ಕೈ ಆನು ಪ್ರತ್ಯಯ ಕರ ದಿಯಾ ನಿತ್ಯ ಹೋ ಗಯಾ ಕೈ ಕೋ ಪ್ರತ್ಯಯ ಕರ ದಿಯೋ ಕಿತ್ ಹೋ ಗಯಾ ಹೇಗೆ ನೀ ಏಕ ಹೀ ಅಕಾರ ವ್ಯಕ್ತಿ ಆಪನೆ ಕಹಾ ಹೈ ವ್ಯಕ್ತಿ ಭಿನ್ನ ಹೀ ನಹಿ ಔರ್ ಏಕ ಹೀ ಅಕಾರ ಕಾ ನಿತ್ಯ ಕರೆಂಗೆ ಕಿತ್ ಕರೆಂಗೆ ಹಿಟ್ಟಿತ್ ಕರ ದೇಂಗೆ ಔರ್ ವಹಾಂ ಪರ್ ಕ್ಯಾ ಹೋಗಾ ಏಕ ಹೀ ಅಕಾರ ಹೋನೆ ಕೆ ಜಹಾಂ ಭಿ ಅಕಾರ ದೇ ವಹಾಂ ಪರ್ ಹಮ ಸಬ್ ಕಾರ್ಯ ಕರೆಂಗೆ ನಿತ್ಯ ಕಾರ್ಯ ಭಿ ಕರ ದೋ ಕಿತ್ ಕಾರ್ಯ ಭಿ ಕರ ದೋ ಟಿತ್ ಕಾರ್ಯ ಭಿ ಕರ ದೋ ಕ್ರಮಶಃ ಕರ ದೇಂಗೆ ಕೇ ಬಾದ ಏಕ ಈ ಆಪತ್ತಿ ಆಗಿ ಸಾಂಕರ್ಯ ದೋಷ ಅನುಬಂಧ ಸಂಕರಸ್ತೋ ಅನುಬಂಧ ಸಂಕರಸ್ತು ಪ್ರಾಪ್ನೋತಿ ತೀರ್ಥ ಅನುಬಂಧ ಕೃತ ಸಾಂಕರ್ಯ ದೋಷ ಪ್ರಾಪ್ತ ಹೋ ಜಾತಾ ಹೈ. ಕಹಾ ಹೈ ಅನುಬಂಧ ಅಲಗ ಅಲಗ ಭೈ ಇದೆ ಕರ್ಮಣ್ಯಾನ ಸೂತ್ರ ಮೇ ಆಣ ಹೈ ತೀನ್ ದೋ ಏಕ್ ಆತ ಅನುಸರ ಕಹಾ ತೀನ್ ದೋ ತೀನ್ ಚರೇಷ್ಟ ಇತ್ಯಾದಿ ಸೂತ್ರ ಇತಿ ಕೇಪಿ ನಿತ್ ಕೃತಂ ಪ್ರಾಪ್ನೋತಿ. ಫಿರ್ ಜೊ ಕೇ ಅ ಹೈ ಉಸ್ಕೋ ಭಿ ನಿತ್ ಕೃತ ಮಾನಾ ಜಾಯೇಗಾ. ಅವ್ರು ಕಿತ್ತಿಡಿತ ಲಡೆಂಗೆ ಆಪಸ್ ಮೇ ನಿತ್ ಕಥೆ ಮೇ ವೃದ್ಧಿ ಕರೋಂಗಾ ಕಿತ್ ಕಥೆ ಹಮ್ಕೋ ವೃದ್ಧಿ ಹೋನೆ ನೀ ದೇಂಗೆ. ಅವ್ರು ಕೇ ಆನ ರಸ ಭಿ ಕರ ದೇತಾ ಹೈ ಅನೇಕ ಸಮಸ್ಯೆ ಕಡಿ ಹೋ ಜಾಯೇಗಿ ಐಸೆ ಮಾನೋಗೆ. ತೋ ಅನುಬಂಧ ಸಂಕರೈತಿ ಏಕತ್ವೇ ಕ ಅಣ ಟ ಕ ಟೋಬಿಲೇ ಚರಷ್ಟ ಕ ಟೋಬಿಲೇ ಕಾಯಿ ಟ ಕಾದಿನಾಂ ಭೇದ ಭಾವಾದ್ ಗೋದಾದೌ ಗೀಬಾಧಿ ಪ್ರಾಪ್ನೋತಿ. ಗೋದ ಆದೌ ಗಾಮ ದದಾದಿ ಗೋಧ ಕ ಪ್ರತ್ಯಯ ದ ಹೋ ಗಯಾ ದ ಕ್ಯ ಅಕಾರ ಹೋ ಗಯಾ ಔರ್ ವೋ ಉಸ್ಮೇ ಇದು ಸಕಾರ ಮೇ ಟಿತ್ ಭಿ ಮಾನ್ ಲೋ ತೋ ಕ್ಯಾ ಹೋಗಾ ಗೋದಾ ನಹೀ ಬನೇಗಾ ಫಿರ್ ಗೀಪ್ ಹೋ ಜಾಯೇಗಾ ಗೋಧಿ ಬನ್ ಜಾಯೇಗಾ ಗಲತ್ ರೂಪ ಸಿದ್ಧ ಹೋ ಜಾಯೇಗಾ. ಗೀಬಾದಿ ಪ್ರಾಪ್ನೋತಿ ಕ್ಯೂ ಭೇದ ಭಾವ ಭೇದ ನಹೀ ರಹ ಜಾಯೇಗಾ ಅನುಬಂಧ ಕೃತ ಭೇದ ಖತಮ್ ಕಿ ವ್ಯಕ್ತಿ ಏಕ ಹೈ ಔರ್ ನಿತ್ಯ ಹೈ. ಇಸ್ಮೇ ಥೋಡಾ ಉದ್ಯೋಗ ಬಡಿಯಾ ಬೋಲ್ ರೈತ ಅನುಬಂಧ ಸಂಗ್ರಹ ಇತ್ಯಸ್ಯ ಅನುಬಂಧ ಕಾರ್ಯ ಸಂಗ್ರಹ ಇತ್ಯರ್ಥ ಮ ಅನುಬಂಧ ಕೃತ ಜೊ ಕಾರ್ಯ ಉಸ್ಗೆ ಸಾಂಕರ್ಯತ ಹೋ ಜೇಸೆ ಟಿಡ್ಡಾಣ ಇತ್ಯಾದಿನ ಆ ದಿನ ಕೇಳೇನಾ ನಿತ್ಯ ಪ್ರಯುಕ್ತ ಯುಕ್ ಹೋ ಜಾಯೇಗಾ ಆತ ಯುಕ್ ಚನ್ಕೃತೋ
है ना सूत्र, उसे हो जाएगा। पर्यायेण कित्व नित्य प्रयुक्त कार्योर अप्य अविरोध इति भाव, क्रम से करेंगे एक के बाद एक पर्यायेण करेंगे, सब सूत्रों को लगा देंगे, फिर ये आपत्ति दिया। अब यह आपत्तियों को गिनाएंगे, पहले तीन आपत्ति लगातार गिनाएंगे तब जवाब देंगे, अभी नहीं देंगे। एक और आपत्ति, द्वितीय आक्षेप वार्तिक में से दूसरा आक्षेप यह है, एका जनेका ग्रहणेशु चरपत्तिर्भवति तत्र को दोषः, किरीना गिरण इत्येकाद लक्षण अंतोदातत्व प्राप्नोति, यह चा घटे न तरति घटी गई थी द्वज लक्षण ठन न प्राप्नोति। कहता है यदि व्यक्ति एक ही है और नित्य है, फिर एकाच अनेकाच भेद कहां से आ जाएगा? एकाच में एकाच मानना चाहिए ना, और अनेकाच कर क्या हो जाएगा फिर? अनेक आकार वाले में अनेकाच तो नहीं घटेगा, जैसे घटा घटा घ में भी है ट में भी है, दोनों एक ही है ना, इसको अनेकाच नहीं मानेंगे फिर आप? एक ही है आकार, व्यक्ति नित्य में एक आकार है, दो आकार है नहीं यहां पर, जब दो आकार नहीं है तो एकाच माना जाएगा, इसको द्वज कार्य नहीं हो पाएगा। और किरी शब्द है, किरी शब्द है, वहां द्वज कार्य होना चाहिए, वहां पर एकाच कार्य हो जाएगा। ये समस्या, जहां द्वज कार्य होना है वहां एकाच कार्य हो जाएगा, जहां एकाच कार्य होना है वहां द्वज कार्य होने लग जाएगा, विपरीत हो जाएगा सब काम। कैसे वो समझा रहे, देखिए, एकाच अनेकाच ग्रहणेशु ही अनुपपत्ति, ही अनुपत्ति दोष होगी, एकाच ग्रहणेशु च अनुपत्ति भवति। क्या अनुपत्ति है पूछा उसने, तत्र को दोष है, कैसे अनुपत्ति दोष दे रहे हो? जैसे किरीना गिरण इति एकाच लक्षण अंतोदात्तत्वं प्राप्नोति, किरणा गिरण में क्या है, एकाच रूपा अंतोदात्तत्व की प्राप्ति हो जाएगी। आगे सूत्र देंगे ये लोग, हाँ, साव एकाच तृतीयादि विभक्ति, ये जो सूत्र है उस सूत्र के द्वारा वहां पर प्राप्त था अंतोदात्तत्व, वो होने लगेगा। और यह च घटे न तरती, द्वज मान करके हम सूत्र लगाते थे, वो नहीं हो पाएगा, अभी ध्वजष्ठन द्वज लक्षण स्थन न प्राप्त होती, यह आपत्ति दिया। भाषा प्रदीप, किरीना इति न गोष्वंत सावरण इति जाति प्रतिषेध आकारो नोदारतः, यह जान करके अलग दृष्टांत दिया कि न गोष्वंत सावरण इत्यादि सूत्र से वहां पर क्या था, आकार को प्रतिषेध कर रहा था, इसे जान के इकार का दृष्टांत किरी गिरी करके आकारों को निषेध कर रहा है, अंतो दात अकारांतों को, इसे किरी गिरी लेने से क्या हुआ, इकार है यहाँ, इसे वो सूत्र लागू नहीं होगा, तब आप एक काम कर जाएगा, साव एकाच सूत्र काम कर जाएगा, कि उसका नंबर है साव एकाच का नंबर है आपका 6168 और 6176 168 के बाद का है निषेध करने वाला सूत्र, इसलिए निषेध लागू ना हो, इसलिए अतंत को न लेकर इदंत का दृष्टांत दिया है, किरी गिरी घटे नहीं थी, एक एव आकार दुरुच्चारित थी द्वजत्व भाव, एक ही आकार ही दुरुच्चारण होने के कारण से द्वजत्व नहीं रहेगा। और टन कहां करूंगा, ठंड व्यर्थ हो जाएगा, नहीं ठंड व्यर्थ नहीं होगा, द्वज वाला दूसरे में ना जे बाहु, एक में आ एक में ऊ है, दो हो गया द्वज हो जाएगा, वहां से सार्थक हो गए ना। जब घटा में एकाच मानेंगे फिर सूत्र लगेगा नहीं, घटी का रूप नहीं बनेगा, ठंस तो बाहु कालिशो कृतार्थ थी, कहने का मतलब किरणा में अव्याप्ति हो गया और घटेन में अतिव्याप्ति हो गया। ये कह रहे देखिए, अव्याप्त अतिव्याप्ति प्रसंगादित तात्पर्य, तीसरा आक्षेप, पहला अनुवंशांकर्य, दूसरा एकाच अनेकाच कृत अनुपत्ति, और तीसरा द्रव्य वच्चोपचारा। द्रव्य वच्चोपचारा प्राप्नुवंती, ऐसे अध्यार क्रियापद को लेना पड़ेगा। तद्यथा द्रव्येषु नैकेन घटेन अनेको युगपद कार्यं करोति एवं इयम् आकारं नानेको युगपद उच्चारयेत्, क्योंकि अनेक उच्चारण युगपद हो भी नहीं सकता, क्रम से ही होगा, अनेक व्यक्ति ग्रहण नहीं हो पाएगा, क्योंकि जो है जैसा द्रव्य है, आपने एक घट से जलानन कार्य कर रहे हैं, इसका मतलब अनेक कार्य उस घट से हो सकते हैं, अन्य कार्य भी आप जलानन कर रहे हैं, तो इसका मतलब वहां पर गुड़ रखना नहीं होगा उसके अंदर, और अनेक घटों के साथ भी कार्य नहीं होगा, दोनों प्रकार, एक घट के साथ एक क्रिया जब अन्वय हो रहा है वह अन्य क्रियाएं संभव नहीं है, अन्य कार्य संभव नहीं है,
और अन्य घटों का भी वहां पर उसी क्रिया में संभव नहीं, अनेक घट का एक साथ चलाने में संभव नहीं, एक बार एक ही होगा। कुआदि में भी क्या है, एक एक रेड से एक ही घट को डालेंगे, एक ही घट भरेगा, सभी घट एक चार पांच घट बांध के छोड़ोगे तो भरेगा क्या, एक ही भरेगा उनमें से, बाकी में भरेगा नहीं। इसलिए कहते हैं कि द्रव्य उपचार आप प्राप्त देता द्रव्येशु नैकेन घटेना अनेको युगपत कार्य करोती। द्रव्य में देखा गया एक घट के द्वारा जैसे कार्य होता है वैसे अनेको युगपत कार्य न करोती, अनेक कार्य युगपत नहीं होता। एवं इमम अकार, इसे और इस अकार को लेकर के न अनेको युगपत उच्चारित, अनेक जो उच्चारण युगपत नहीं हो सकता। उपचार का अर्थ होता है व्यवहार या तात्पर्य, उपचार कर जो वार्तिक में है उपचार करते उपचार व्यवहार प्रदीप यथा एक घटे न उदक आहरण आदि क्रिया युगपद अनेको न करोती। एक घट के द्वारा में द्वारा उदक आहरण आदि जो क्रिया होती है युगपद अनेक नहीं कर सकते। यह अनेक तरह से घटाया जा सकता है, देखिए मैंने एक घड़ा पर अनेक लोग पानी ला सकते हैं क्या, एक घड़ा है और दस लोग पकड़ के उसमें से जल उसमें उससे जल आने व्यवहार कर सकते हैं क्या, अधिक से अधिक दो आदमी भी कर सकते, कह सकते हो आप ये बहुत बड़ा घड़ा है दो आदमी पकड़ के उठाएंगे। ये सामान्य घड़े में एक ही आदमी अपने आप जल ला सकता है, अनेकों की जरूरत वहां नहीं, इस तरह से भी ले। इसलिए कहते हैं घटे न एक न घटे न उदक आहरण क्रिया युगपद अनेकों न करो, युगपद अनेक लोग नहीं करते, ये भी अर्थ तथा एकम अकारम युगपद अनेको न उच्चारित, एक अकार को युगपद अनेक उच्चारण नहीं कर सकते। जाति पक्ष में अब समस्या हो जाए फिर सभी ओम कैसे उच्चारण करें, दस लोग बैठे हैं दसों आकार उच्चारण कर रहे हैं, दस अकार कैसे हो गए, एक ही आकार है, फिर वहां पर भी कहना पड़ेगा शरीर उपाधि वे ध्वनि वे सब भेद करके है एक ही आकार, इन दस लोगों ने उच्चारण किया तो वह तात्पर्य ध्वनि भेद हो गया उपाधि भेद हो गया, आकार तो वही है। अब प्रथम आक्षेप का जवाब देते सांकर दोष निवारण विषयेण तो नानालिंगकरणात् सिद्धम्, विषयेण तो नानालिंगकरणात् सिद्धा, विषयेण विषय के द्वारा नानालिंगकरण, नानालिंगकरणात् माने नाना अनुबंध करणात्, लिंग क्या चिन्ह नित कित टित ये जो है इनको लिंग कहा, यहां पर उनने अनुबंध कहा था या इन्होंने लिंग कहा है, तो ये जो नाना लिंग करण है ना यही सिद्ध करता है बात, व्यक्ति एक होने पर भी लिंग भेदात व्यक्ति भेद हो गया, व्यक्ति अपने आप में एक ही आकार है लेकिन लिंग भेदात नित आकार तित्तकार कित्तकार लिंग भेद से आकार में भेद हुआ है। अरे जाति पक्ष में कोई व्यक्ति पक्ष में कोई हानि नहीं, ये व्यवस्था देना चाहते। विषय तू 14 नंबर टिप्पण है अन्योन कुंडलनाभावात नहीं तद कात्यान वार्तिकम किंतु अन्य आचार्य से वार्तिकम इति प्रतीयते। कुछ लोग जो है इसको कात्यान का वार्तिक नहीं मानते हैं, किसी अन्य का वार्तिक मानते हैं। यदे विषये विषये नाना लिंगम अकारं करोति, अलग अलग सूत्रों में एक ही आकार को प्रत्यय बना रहे हैं किंतु अलग अलग लिंग का प्रयोग कर रहे हैं ना। यदि विषय विषय में सूत्रे सूत्रे अलग अलग सूत्रों में अलग अलग अनुबंध का प्रयोग किया, लिंग का प्रयोग किया, सब जगह प्रत्यय क्या बचता है, अकारी प्रत्यय बच रहा है, बचा तो अकारी प्रत्यय, अण में भी अ बचता है, क में भी अ बचता है, ट में भी अ ही बच रहा है। विषय विषय अकारी शेष रहने के बावजूद सूत्र सूत्र में भी इन नाना लिंग करणात, नाना लिंगम मैंने अकारं करोती अर्थात कर्मण्यन आतन सर्गति तेन ज्ञायते, उसे क्या ज्ञान हुआ, न अनुबंध संग्रह स्थिति, अनुबंध कार्य कृत कार्य संकर सांकर दोष नहीं होगा। यदि ही सियात नानलिंग करण अनर्थकम सियात, यदि अनुबंध कृत कार्य का भी सांकर होता फिर तो अनुबंध भेद करने का जो प्रयास है पाणिनि का व्यर्थ हो जाएगा ना, क्या फायदा हुआ, नित करो टित करो कित करो तो भी सकल कार्य होना ही है, नित्य टित करना व्यर्थ हो गया, पाणिनि का प्रयास बेकार चला जाएगा। प्रयास का तात्पर्य है
जहाँ नित्य करूंगा वहाँ कित्त का कार्य नहीं होगा, जब कित्त करूंगा वहाँ नित्य का कार्य नहीं होगा। यह बोध कराने के लिए तो नित्य कित्त भेद किया, नहीं तो नित्य कित्त भेद करने की जरूरत क्या थी? कर्मण्य कह देते, आता अनुपसर्ग अ, सब जगह यही बोल देते, यदि सभी जगह सब कुछ कार्य होना ही है तो। इसलिए कहते हैं यदि ऐसा यदि होना था फिर नानालिंगकरण अनर्थकम स्यात्, एकमेव अयम् सर्वगुणम् उच्चारये, एकमेव सर्वगुणम् अयम् उच्चारयेत्। सर्वगुणम का मतलब क्या? सर्वानुबंध, सर्वानुबंध में एक ही कर दो, न तो उदात्ता दे, या गुण शब्द से उदात्ता दे को नहीं लेना है हमने, या गुण शब्द करते अनुबंध तित कितनी तादि, एक ही सर्वत्र कर लेते। एकमेव सर्वगुणम उच्चारयेत् माने सर्वानुबंध को एक रूप से उच्चारण कर देते। नीचे दिया गुण अनुबंधा प्रदीप मेल गए वार्तिक कारण कर्णत्वेन सामान्य रूपतया चा भेदेन विषयो निर्दिष्ट। वार्तिक कार के द्वारा कर्णत्वेन और सामान्य रूप से चा अभेदेन विषयो निर्दिष्ट, अभेद के द्वारा विषय का निर्देश किया गया है। और भाष्यकारस्तु अधिकरणत्वं व्यक्ति भेदाद दीपसाम च प्रतिपादित, और भाष्यकार क्या कर रहे हैं कि अधिकरणत्व को लेकर के, अधिकरणत्वम व्यक्ति भेदाद व्यक्ति भेद को लेकर के वीपसांच प्रतिपादित, उसकी वीपसा प्रतिपादन के विषये विषये इति, ये वार्तिक में एक ही था विषयेण विषयेण कर्णत्व ने लिया, तृतीया तृतीय में कर्णत्व गया और सामान्य रूप से उसका अभेद कर दे विषय रूपी प्रातिपदिक के साथ। लेकिन भाष्यकार ने उसका अलग कर दिया, वहाँ करण कर अधिकरण परक ले लिया और साथ साथ व्यक्ति भेद को लेकर विपसा सिद्ध कर दिए विषय विषय मैंने प्रति सूत्रे अलग अलग सूत्रों में विषय विषय थी। सर्वगुण मैंने गुणा अनुबंधा ही कि पूर्व में गुण शब्द करता आपने उदात्ता दे लिया है, यह उदात्ता का भ्रांति ना हो इसे गुणा कर्त कर दिया अनुबंधा। हाँ कार्य या आश्रितत्वाद उपकारकत्वाद के कार्यों के लिए उनका आश्रय किया हुआ है, कार्य भेद सिद्धि के लिए ही अनुबंधों का आश्रय लिया पाणिनि ने। प्रत्यय हमें अकार्य करना था, अलग अलग प्रत्यय हमें करना नहीं है, करना है आ, लेकिन कार्य में भेद करना है, कहीं गुण करना है कहीं गुण नहीं करना है, कहीं गीप करना है, इसीलिए उन्हें जान करके क्या किया, प्रत्यय का स्वरूप एक होने के बावजूद भी कार्य भेद कैसे सिद्ध होगा ये विचार करके उन्होंने अनुबंधों में भेद कर दिया और अनुबंधों के माध्यम से कार्य में भेद कर दिया। आर्याय आश्रितत्वाद् उपकारकत्वाद् च कर्मणि कंठ इति ब्रूयात्, नहीं तो कह देते ऐसे कर्मणि कंठ, कर्मण्यान क्यों कहे? यदि कितने तिट्टी तो तीनों कार्य कर्मनिष्ठ होता तो तीनों अनुबंध कर देते इसमें, कर्मणि कंठ सूत्र बनाते, ककार की संज्ञा होती लशक वित से तकार घन अंत्यम से चला जाता तो आई बचता, तो कित कार्य नित कार्य टित कार्य तीनों कार्य करना इष्ट होता और ऐसे सूत्र बनाते, क्या ऐसे सूत्र नहीं बनाया, ज्ञापन करता है कि नित कृत जो है अनुबंध कृत कार्य भेद की सिद्धि के लिए व्यक्ति एक होने पर भी कार्य भेद की सिद्धि के लिए अनुबंध भेद उन्होंने किया है, ये ज्ञापन हो गया। कर्मणि कंठी थी ब्रूयाद इत्यर्थः। हाँ वही मध्यस्थ का हम भी वही विचार किए हैं कि नहीं हो पाएगा, छोटू से तो आदि का करेगा प्रत्येक आदि का करेगा, हलंतम से ट का हो गया, न का कैसे करोगे, न का भी तो हलंतम करना पड़ेगा, आज फिर वहां कहना पड़ेगा हलंतम में अंत का उपलक्षण कर दो, उपांति का भी अंति का उपलक्षण करना पड़ेगा उपांति का, और न का भी संज्ञा करते मैंने ऐसे यदि होता तो ना, ये तो वही ऐसा होता नहीं है, लेकिन यदि कहा यदि पाणिनि में को ऐसा कर्मनिष्ठ होता तो दूसरा उदाहरण। हाँ नहीं नहीं इसमें भी ये कह सकते, यदि पाणिनि को ऐसा होता कर्मणि कंठ सूत्र जैसे बना दिए, जैसे हलंत्यम सूत्र के साथ में उपांत्यंच एक सूत्र और बनाते, वहां एक सूत्र बनाते ना उपांत्यंच, तो उपांत्यंच सूत्र बनता तो न कब उसे संज्ञा हो जाता, ले ऐसा उनको इष्ट नहीं था किंतु उन्होंने कार्य भेद सिद्धि के लिए अनुमान भेद करना इष्ट माना है, यह कार्य का तात्पर्य।
जाप का निराकरण भाष्य, तब इस आपने जो एक देश ने जवाब दिया प्रथम आक्षेप के ऊपर भाष्यवार्तिक जो दिया ना, उसका खंडन करता है, खंडन का खंडन एक तरह से। उसने पहले दिया अनुबंध सांकर दोष होगा, उसका आपने खंडन किया विषय तो नाना लिंग करणात्, उसका खंडन करने के लिए कह रहा है। नहीं तो दस्त ज्ञापक, नाना लिंग करण जो है इस बात का ज्ञापक नहीं हो सकता। इस संज्ञा प्रगलप्त अर्थम वे तत्स्या वाक्य इस संज्ञा की प्रसिद्धि के लिए किया गया। नहीं अयम अनुबंध ही शल्यक वक्य उपचेतुम, क्योंकि शल्यक के समान सभी अनुबंधों को एक में ग्रहण करना संभव नहीं। शल्यक क्या है, पहले भी आया था एक बार, शल्यकी गोदाय में था ना, शल्यक किस होते हैं, मूलहंदी साई, साई और सिही एक बोलते हिंदी में, एक जानवर होता है छोटा सा, उसके पूरा शरीर में बाण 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 होता है, नोकीला बहुत तेज होता है, जब झाड़ता है तो उसे निकलता है फेंकता है, आदमी को लगेगा तो मर जाएगा। ऐसे कोई पीछे से कोई उसको मारते नहीं, उसको छिप करके सामने उसको नाक को मारना पड़ता है, उसको बचा के चलता है वो हमेशा, उसके मारे उसको मार नहीं सकते साई, ऐसे विचित्र जानवर है। वो कह रहे जैसा अनेकों बाण एक साई में व्याप्त है, सर अनेकों अनुबंध सकल अनुबंधों को एक अकर्ण के आकार के साथ में आप समाहित नहीं कर सकते, जैसे आपने कंठ कह दिया ना अनेक अनुबंध जोड़ दिया, ऐसे सकल अनुबंधों को जोड़ सकते हो क्या, तो तीन जोड़ा और भी कितने हैं, सकल को ऐसे जोड़ोगे आप। वे कहते यथा नहीं अयम अनुबंध ही शल्यकवत शक्य उपचेतुम, शल्यकी में जिस प्रकार से सकल उसके अनेकों पाण पर शरीर में व्याप्त कर रखा है, उस प्रकार से एक अवर्ण के साथ में सकल अनुबंधों को उपचयन करना संभव नहीं है। इस संज्ञायाम ही दोष स्यात्, और इस संज्ञा करने में भी दोष आएगा। कैसे करोगे इस संज्ञा, जैसा भी हम विचार कर रहे हैं ना, किस संज्ञा कैसे करोगे, मध्य में आ गया त्रैल सूत्र बनाना पड़ेगा उपांत्यम करके, इसे महान गौरवकारी हो जाएगा। आयम्य ही द्वयोरित संज्ञा स्यात्, आयम्य ही द्वयोरित संज्ञा स्यात् आद्यन्त्योरेव, माने सूत्रों के माध्यम से एक कर्तृक आयम्य, आयम्य कर्त करेंगे व्याप्रियते, ऐसा व्यवहार ऐसा व्यापार किया जाता है। द्वयोरेव माने आद्यन्त्य और एव, आदि और अंत की संज्ञा प्राप्त है सूत्रों के द्वारा, आदि और अंत का ही, मध्य उपांत्य अन्य की संज्ञा करने में कोई सूत्र ही नहीं है, फिर उनका सबको जोड़ भी लेंगे तो संज्ञा कैसे करोगे, उनका नहीं कर पाएंगे। कयो हो पूछा, दो की होती है किनके, कहते आद्यन्त और एव, या तो आदि का या तो अंत का ही होता है, आद्यंत दोनों का भी हो सकता है किसी प्रत्यय में, लेकिन मध्य और उपांत्य उपाधियों का कौन करेगा, ये सारे अनुबंधों को जोड़ दोगे तो। शल्यकवदिति, शल्यकवन प्राणी विशेष स यदा कंटक तुल्य पक्षेर व्याप्यते, कंटक तुल्य जो है पंखों से जुड़ा हुआ है उसका शरीर पूरा का पूरा व्याप्त, नैव सर्वानुबंध युक्त आकार शक्य निर्देश, इस प्रकार सकल अनुबंध से युक्त आकार का निर्देश करना भी आपके द्वारा संभव नहीं है। आद्यंत रेव संज्ञा विधानात्, और आद्यंत का ही संज्ञा विधान हुआ है मध्यपदता नाम श्रवण प्रसंगात, मध्यपाती नाम श्रवण प्रसंगात, उसे क्या लाभ होगा, मध्यपाती जितने भी होंगे उनका श्रवण होगा, उनका लोप नहीं होगा, श्रवण प्रसंगात लोपाभाव, मध्य होगा लोप नहीं होगा। इस संजयव आयच्छते, देखो आयमी के लिए इस संजयव आयच्छते व्याप्रियते इति एक कर्तृकत्वात् आयमित्युक्तम्, इस संज्ञा के द्वारा ही सकल लोपादि व्यवहार होता है। और यदि आप अनुबंधों को जोड़ भी लो, यदि संज्ञा ही नहीं होगा लोपादि कोई व्यवहार होगा नहीं, क्यों आद्यंत का ही संज्ञा होगा, आप सकल अनुबंधों को जोड़ भी दोगे दो ही तो होगा अनुबंध जो संज्ञा योग्य होंगे आदि और अंत वाला, जब बाकी अनुबंध जो बीच में आपने जोड़ लो तो उनकी संज्ञा योग्य ही नहीं, वो कहीं ना आदि है ना अंत है। और अनेक सूत्र बनाओगे जितने भी हैं तो वो आपत्ति क्या होगा, अन्य हलों में चला जाकर, जहाँ हल शेष रहना चाहिए वहाँ हल का भी लोप हो जाएगा,
उपांति में, सही प्रत्यय से है ना, आप अंतिम हल बचा, जैसे भ्याम है, भ्याम अम्मा उसको बचाना है हमने, नैवेद्य सुनास है वहाँ प्रत्यय सूत्र बनाया गया इसीलिए। और जहाँ ऐसे अनेक हल वाला है, अनेक हल है अंत में, दो हल आ गया मान लो, और एक हल तो अंत होकर एक संज्ञा और लोप होगा, दूसरा को शेष रखना है, लेकिन वहां जब उपांत्यम सूत्र बना दोगे तो वो सूत्र और लोप कर देगा उसको, उसका भी नियमन कैसे करेंगे फिर, कहाँ लगेगा ये, कहाँ नहीं लगेगा, महान गौरव काम है। इसे उचित यही है अनेकानुबंध विशिष्ट सर्व, अनेक नहीं दो तो हो ही सकती है, एक आदि के ग्रंथ में दो से अधिक अनुबंध विशिष्ट कोई प्रत्यादि के विधान आदेश आदि के विधान आप नहीं कर सकते। व्याप्रियति एवं तरी विषयण तो पुनर्लिंग करना सिद्धांत, अरे वो पूर्व में विषयण तो नाना लिंग करनाथ कहा था ना, अब व्यत्याप बदल दिया, नाना ना करके विषयण तो पुनर्लिंग करनाथ कह दिया, नाना के जगह पर पुनर्लिंग करना, माने एक ही आकार को पहले नित किया और उसी आकार को बाद में दूसरे सूत्र में कित कर दिया है, पुनः अलग अनुबंध जो किया है वह ज्ञापन करते दोनों में भेद, केवल शब्द बदल दिया जवाब वही है, पहले क्या था नाना और अब लिख दिया पुनर, इस शब्द भेद करके वार्तिक अंतर कर दिया। यदय विषय विषय पुनर्लिंगम है, पुनर नाना नहीं पुनर्लिंग करण करोति, लिंगम अकारं करोति, एक ही आकार को हर एक सूत्र में अलग अलग अनुबंधों से जोड़ करके लिंग किया गया है, बनाया गया है, प्राग्दिवत वर्ण शिवादिभ्यो वर्ण इति, देखो ये दोनों में अणी आ रहा है, और प्राग्दिवत वर्ण 483 का और 412 में ही आ रहा है, फिर अण क्यों विधान किया शिवादिभ्यो वर्ण इति, तेन जायते नानुबंध संकरोस्ति थी, इसे ज्ञापन होता है अनुबंध के सांकरता दोष नहीं। यदि सियात पुनर्लिंग करना मनोतम सियात, यदि ऐसा होता फिर दोबारा जो है उसी न को दोबारा न वहां आगे जगह दूसरे सूत्र में जोड़ देना व्यर्थ हो जाएगा, क्योंकि बीच में क्या है आई आ गया, बीच में क्या है वहां ये जो है आपका 83 और वह 112 बीच में आई है, आई के बाद दोबारा आपने शिवादि पे अण कर दिया, ये ज्ञापन करता है जो प्राग्दिवत वर्ण की जो नित है और बीच में जो यह है वो इत भिन्न है, यदि एक ही होता फिर अण कह करके पुनर्प्रसंग लाने के लिए जो अण किया वह व्यर्थ हो जाएगा, ये व्यर्थ होकर इस बात का ज्ञापन करता है। एवं तरीति विषयण इत्येतद् अन्यथा व्याचस्ते नाना शब्दम अपनीय पुनः शब्दम पुटित्वा, वही वार्तिक को दूसरे प्रकार से व्याख्यान कर रहे हैं, कहाँ क्या करके कि वहां विद्यमान नाना शब्द को हटा के पुनः शब्द का प्रयोग करके जवाब देना चाहते हैं। यदि अनुबंधा संग्रह स्यात् अकारमेव शिवादिभ्यो विदध्यात्, यानी अनुबंधम को लेकर सांकर्य होता फिर तो अकारमेव शिवादिभ्यो विदध्यात् सीधे अमात्र के विधान करते, उसको नित नहीं करते, अतो चेत नित कृतम एव यथा स्यात् इत कृतम मा भूत, इसलिए किया कि नित कृत विशेषकारी होवे इत कृत विशेषकारी न होवे, इति नियमार्थ में तस्यात् तन्नो, ऐसा नियमार्थ के लिए है ऐसा, अतो चेत यदि ऐसा कोई कहे तन्नो नियमात विधेर बलियस्तवात्, हम नियम पक्ष नहीं मानेंगे बल्कि विधि पक्ष मानेंगे, ये नियम करने के लिए नहीं है किंतु विधि करने के लिए, क्योंकि न्याय है नियम के अपेक्षा से विधि बलवान होता है। जो 4 नंबर टिप्पण नियमाद विधेरिति विधि नियम संभव है विधि रेव चयन परिभाषणा, विधि और नियम दोनों जहाँ संभव है वहाँ विधि को ही स्वीकार किया जाता है। एवं च प्राग्ध इत्यादो निदादी नाम विधित्व आश्रित्य ज्ञापत्वपूर्ण नियम एव युक्तम इति भाव, नियम मान ना मान करके जवाब देने की अपेक्षा से विधि मान करके जवाब देना ही ज्यादा उचित है।